बच्चों को बहुत सूखी खांसी होती है। खांसते खांसते बच्चे का चेहरा मोहरा लाल हो जाता है, सांस में भी तकलीफ आना शुरू हो जाता है। बच्चा जैसे खांस रहा है तो लगता है माँ बाप के छाती में धम धम आवाज हो रहा है। आसानी है। इस विषय में आज हम लोग चर्चा करेंगे। नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेंद्र पांडे एलर्जी अजमा सेंटर के चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूँ। नए दर्शक बंधु को अनुरोध करता हूँ लाइक सब्सक्राइब कमेंट शेयर करके जाने के लिए। पुराने बंधु जो लाइक सब्सक्राइब कमेंट शेयर कर रहे हैं उनको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। अभी तक चैनल आपने नहीं सब्सक्राइब किया हो तो सब्सक्राइब ऑल बटन प्रेस कर जाएंगे, सबसे पहले वीडियो आपको मिलेगा। हम लोग कोलकाता में सियालदह स्टेशन के पास 5 मिनट का पैदल चलने योग्य रास्ता मौलाली मजार और इंटाली सिनेमा हॉल के बीच वाले मकान में अवस्थित हैं। और हम लोग सोमवार से शनिवार तक काम करते हैं, सुबह 11 बजे से लेकर 8 बजे तक। हमारे यहाँ परिसेवा लेने के लिए अग्रिम अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, जिसके लिए 500 रुपये नॉन रिफंडेबल जमा करना पड़ता है। इसके लिए और अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर 7278034776 में। बच्चों की जोर जोर सूखी खांसी होना और बच्चा खांसते खांसते सांस में तकलीफ होने लगता है, और कुछ बच्चों को तो कफ पैदा होता है, गीली खांसी होती है, नाक वाक भर जाता है सर्दी से, या पहले सर्दी होता है उसके बाद से सूख जाता है और सूखी खांसी शुरू हो जाती है। ये सब प्रणाली के पीछे दोषी जो है, जो कांडारी है, वो कांडारी है एलर्जी। एलर्जिक जो ट्रिगर्स है, अपने इन्वायरमेंट में डिफरेंट टाइप के पोल्यूटेंट्स हैं, पोलेंस है, फंजाई है, माइट है, डस्ट है, इंसेक्ट्स हैं, ये सब के फ्यूम्स अंदर शरीर में प्रवेश लंग के मार्फत करता है और एलर्जी क्रिएट करता है। हाउस डस्ट माइट, बच्चा सोया गद्दे पर और तकिया में, उसके अंदर हाउस डस्ट माइट है, वो वोलाटाइल हो गया एटमॉस्फेयर में और सांस से अंदर गया और फिर ये खिचखिचाहट शुरू किया। इसके लिए हम लोगों को खोजने की जरूरत है, क्योंकि सिर्फ दवा तो जब तक देंगे तब तक आराम रहेगा, दवा बंद होगा फिर से वापस ये विशेष साइकिल वापस आ जाएगा। इसलिए हम लोगों को जरूरत है इसका शिनाख्त करना और एलर्जी टेस्ट। मॉडिफाइड स्किन प्रिक टेस्ट हम लोगों के यहाँ चमड़े के ऊपर 144 तरह का टेस्ट होता है। इस टेस्ट में फूड, पोलन, हाउस डस्ट माइट, फंजाई, फफूंदा, इंसेक्ट्स, इन सब तरह का खाद्य पदार्थ, इन सब तरह का जांच होता है। ये 144 तरह का जांच करने के लिए हम लोगों के यहाँ चार्जेस है 2500 रुपये, और हमारे यहाँ कंसल्टेशन फी 1000 रुपये है। ये जब पहचान हो जाता है किन किन चीज़ों से एलर्जी हो रहा है, तो उसके खिलाफ स्पेसिफिक इम्यूनिटी बनाने के लिए हम लोग इम्यूनोथेरेपी वैक्सीन देते हैं। वैक्सीन सुन के डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो वैक्सीन है ये स्लिट वैक्सीन बोलते हैं हम लोग। स्लिट यानी सबलिंगुअल इम्यूनोथेरेपी, मुंह में ड्रॉप पीने वाला ये वैक्सीन रहता है। ये वैक्सीन 1 साल का कोर्स का 8000 रुपये चार्जेस होते हैं। ये मॉडिफाइड स्किन प्रिक टेस्ट होने के बाद उसके आधार पर ही स्पेसिफिकली डिजाइंड ये वैक्सीन बनाया जाता है, और ये 1 साल का वैक्सीन का कोर्स आपको दे दिया जाता है। आप अपने घर में अपने सुविधा के अनुसार मुंह में ड्रॉप्स के शक्ल में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वैक्सीन लेना शुरू करने के 2-3 महीने बाद से इसका असर आना शुरू होता है, और 1 साल का ट्रीटमेंट कोर्स कंप्लीट होने के बाद सलाह ये दिया जाता है कि आप नॉर्मल रहेंगे, बढ़िया रहेंगे, लेकिन 3 से 5 साल तक बूस्टर वैक्सीन जरूर कंटिन्यू करना चाहिए, ताकि लाइफ लॉन्ग परमानेंट सॉल्यूशन इसका बन पाए और ये एलर्जी दोबारा आपके पास शरीर में नहीं आ पाए। इस तरह का परिसेवा अगर लेने का जरूरत पड़े तो नीचे दिए गए नंबर 7278034776 में कॉल करके अग्रिम 500 रुपये अपॉइंटमेंट फी जमा करके आप आके ये परिसेवा ले सकते हैं। हम लोग कोलकाता में सियालदह स्टेशन के पास 5 मिनट के पैदल चलने योग्य रास्ता मौलाली मजार और इंटाली सिनेमा हॉल के बीच वाले मकान में अवस्थित हैं। हम लोग सोमवार से शनिवार तक काम करते हैं, सुबह 11 बजे से रात 8 बजे तक, लेकिन अग्रिम अपॉइंटमेंट लेके आना अति अनिवार्य है। आज के लिए इतना ही। आप लोग स्वस्थ रहें, खुशहाल रहें। अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया हो तो एक सब्सक्राइब बटन प्रेस करके जाएंगे। वीडियो अगर इंफॉर्मेटिव लगा हो, पसंद आया हो तो एक लाइक तो बनता है। मैं डॉक्टर नरेंद्र पांडे, एलर्जी अजमा सेंटर, कोलकाता।